हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक अलग वीडियो लेके आए हैं जिसके अंदर कभी कभी जब हम इंग्लिश के वर्ड्स को पढ़ते हैं तो बहुत सारी गलतियां कर देते हैं। जैसे कि सी को कब का और कब सा बोलना है। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में ही सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम वोवेल्स की बात करते हैं, तो जिनमें अंदर ए, ओ और यू। ठीक है, सी के साथ ए, ओ और यू अगर आते हैं तो का की आवाज़ निकलेगी। जैसे सी ए बी कैब, कै की आवाज़ निकल रही है ना। सी ए बी कैब। सी ए टी कैट। सी ओ टी कॉट। यहाँ ओ आया है तो सी ओ टी कॉट। यहाँ पर यू है, सी यू पी कप। फिर से देखिए, सी ए आर कार। सी ओ डब्लू काउ। सी यू टी कट। सी ए टी कैट। सी ओ एम पी यू टी ई आर कंप्यूटर। सी यू डबल टी ई आर कटर। सी ए एम ई एल कैमल। सी ओ डबल पी ई आर कॉपर। सी यू डबल एन आई एन जी कनिंग। अब अगर सी के बाद में ई, आई या वाई आए तो सी की आवाज़ क्या निकलेगी? सा की तरह निकलेगी। जैसे सी ई एन टी ई आर सेंटर। सी आई एन ई एम ए सिनेमा। सी वाई सी एल ई साइकिल। सी ई डबल एल सेल। सी आई टी वाई सिटी। सी वाई बी ई आर साइबर। सी ई एन एस ओ आर सेंसर। सी आई टी ए डी ई एल सीटाडेल। सी वाई सी एल ओ एन ई साइक्लोन। सी ई एम ई एन टी सीमेंट। सी आई आर सी एल ई सर्कल। सी वाई एल आई एन डी ई आर सिलेंडर। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक यू।